हेलो गाइस, आज देखो हमारे मालिक का मूड ऑफ होने के कारण ये पूरी दुकान की ऐसी तैसी कर रहे हैं। पूरा सामान बाहर फेंक दिया और यहाँ मजदूर बुला के पूरा मकान तोड़वा रहे हैं। यहाँ मजदूर का भी मन नहीं लग रहा तोड़ने में, क्योंकि इतनी बेहतरीन तरीके से बना हुआ था पूरा। फिर भी पता नहीं क्यों देखो यहाँ के ये रैक वगैरह भी पूरा तोड़ दिया। अब ये पूरा बना हुआ मकान तोड़ रहे हैं। तो गाइस आप बताइए ये तोड़